बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे होम्योपैथ्स और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, डॉक्टर जाफ़र मंज आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ ऐसी खांसी जिसमें बलगम के साथ खून आता हो। इस खांसी में एक कॉम्बिनेशन इस्तेमाल किया जा सकता है जो बहुत अच्छे रिज़ल्ट देता है और ये खांसी ठीक हो जाती है। इस कॉम्बिनेशन को और इस होम्योपैथिक मेडिसिन को आप किसी और मेडिसिन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। दवाइयाँ नोट कर लें। एपिकॉक 30, इसे आपने सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करना है। अच्छी कंपनी की ले लें और 2-3 कतरे ज़ुबान पे सुबह दोपहर शाम गिरा लें। इसके बाद ब्राईओनिया अल्बा, इसे 200 पोटेंसी में ले लें और सुबह 2-3 कतरे ज़ुबान पे गिरा लें। और बेलाडोना, ये भी 200 में ले लें और दोपहर में 2-3 कतरे ज़ुबान पे गिरा लें। इसके बाद शाम को बेसिलिनम 200 2-3 कतरे ज़ुबान पे गिरा लें। इन सब मेडिसिन्स को, टोटल 4 मेडिसिन्स हैं, इन सब मेडिसिन्स को आपने एक लंबे अरसे तक इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी बीमारी मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। बलगमी खांसी जिसके साथ खून आता है, खून आलूद बलगम निकलता है या ब्लड के स्पॉट्स साथ खारिज होते हैं, इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगी। दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, लेकिन फिर भी होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना ज़्यादा बेहतर है। दोस्तों, जिन दोस्तों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है वो लाइक करना ना भूलें, और जिनको अच्छी नहीं लगी उनको डिसलाइक करने का इख्तियार है, कर सकते हैं। अगर आप मुझे कोई एडवाइस देना चाहते हैं तो कमेंट में एडवाइस ज़रूर दें ताकि मैं उस पर अमल करने की कोशिश करूं और अपनी वीडियोस में और अपनी इन प्रिस्क्रिप्शंस को बेहतर कर सकूं। इसके साथ जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल सबको सब्सक्राइब करके मेरा और अपना रिलेशन पक्का कर लें। बेल आइकन को जेंटल टच ज़रूर दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस उनकी मोबाइल स्क्रीन और लैपटॉप स्क्रीन तक पहुंचती रहें। होम्योपैथिक इन्फॉर्मेशन को फैलाने में, आगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कन्वे करने में मेरा साथ दें और मेरी वीडियोस को अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग होम्योपैथिक तरीका इलाज से अवेयर हों और इसकी तरफ आएँ। क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन बेज़रर हैं, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और किसी किस्म का दवाई लेने के बाद जिस्म के ऊपर नागवारी का एहसास नहीं होता। मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खिदमत में किसी फ़र्दर वीडियो के साथ हाज़िर होता हूँ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।